ओ भैया ना, ओ भैया हल्का चला ले, ओ भैया हेलो गाइस, वेलकम ब्लॉग चैनल, आप सभी का स्वागत है आज के ब्लॉग में। तो गाइस हम फिर से आ चुके हैं दुबई मनोरंजन मेले में। तो आप सभी लोग देख सकते हैं आज का माहौल। तो आज और अब इन लोगों ने एंट्री फीस कर दी है फ्री। अब 20 रुपये टिकट नहीं है, जो एंट्री फीस थी 20 रुपये टिकट, वो इन लोगों ने बंद कर दी है। तो आज का माहौल देख के आते हैं कैसा रहता है मेले का। तो आप सभी लोग देख सकते हैं अब एंट्री काउंटर पर, बुकिंग काउंटर पर कोई भी नहीं है, सब हटा दिया। अब सब लोगों के लिए फ्री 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 फ्री। तो आप सभी आइए दुबई मेले में और देखते हैं मॉल। और आज हमने प्लान बनाया है बड़े वाले झूले में जाने का, आसमान में जाने का। तो चलते हैं गाइस, अंदर का माहौल देखते हैं। और ये है चढ़ाई इस मेले की, तो चलते हैं। तो अब हम आ चुके हैं दुबई मेले के अंदर। आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं दुबई मेले के अंदर। ये हमारी बुर्ज खलीफा, ये हमारी बुर्ज खलीफा। तो बहुत कुछ इस मेले में देखना, क्या था माहौल है आज का। पहले घूमेंगे और फिर जाएंगे हम बड़े वाले झूले में। गणेश चौथ के मेले में भी नहीं गया हूँ मैं कभी बड़े वाले झूले में, आज पर जाऊँगा इस मेले में। और बोले पान, बेहतरीन पान, टेस्टी मीठा, बहुत बेहतरीन पान भैया, मज़ा कर दिया तुमने। इतने बेहतरीन पान, टॉप मजा आ गया। अरे हर माल 10 हो गया भाई, हर माल 30, ये 30 आ गया, वहाँ 10 कर दिया इन्होंने, 20 से 10 कर दिया है आज का माहौल। अरे वाह, अब बहुत सारी दुकान लग चुकी है। शुरुआत में पता है कुछ भी नहीं था, कुछ भी, तब खाली खाली माहौल था। लेगा चल जाएगा। तो माहौल देख सकते हैं, बहुत माहौल कर रहा हो चुका है हमारे मेले का। खाली खाली पड़ा मेला, आज बड़ा है, लोग आ ही नहीं रहे यार मेले के अंदर। मेले के अंदर आए आप, जो लोग ब्लॉग देख रहे हैं वो सारे लोग मेले के अंदर आए, मेले के अंदर आओ भाई। और हमारे ऊँट, इस मेले की आन बान शान ऊँट। और एक की जगह 2 आ गए, पहले एक थे यार। माहौल, और हम कुछ ही पल में जाने वाले हैं इसमें। भेलपुरी कहाँ, भेलपुरी भेलपुरी कहाँ, भेलपुरी भेलपुरी खा ले। अभी जाना थोड़ी देर में, अभी जाना है। चलो लो 50 रुपये। बेटा फटके चाह रहे, मोबाइल लग गया यार, बहुत डर लग रहा है। ठीक है, मेरा मन ना कर रहा। चले ना, चले। ओ बेटा फटके चार हो रही है तेरा, बहुत फटके चार हो रही है। देखिएगा ना, टिकट लेते हुए और बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा मुझे, क्योंकि मैं बहुत सालों बाद झूला हूँ। ये झूला बहुत सालों पहले झूला था मैंने। और भाई साहब दे दे यार, जान पहचान निकाल लो है। तोता पोता यहाँ से भैया, यहाँ से। तो चलते हैं मेरे झूले में। अरे भाई मेरा मन ना कर रहा यार। तो गाइस आप देख सकते हैं माहौल बन चुका है हमारा, हम आ चुके हैं इसके अंदर। और ये है हमारा पूरा मेला। आप सभी लोग देख सकते हैं ये दुबई मेला ऊपर से, क्योंकि हम आज आए हैं यहाँ झूला झूलने। और ये फटके चार, चिराग मन ना कर रहा है यार, मोबाइल ना गिर जा। चिराग बिल्कुल मन ना कर रहा, मोबाइल ना गिर जा। क्यों चल यहाँ से तू ताले आदि जुगाड़ देखेगा। और यहाँ देखो जुगाड़ है, गाड़ी जुगाड़ है, इसको चढ़ जाओ। छोड़ यार, चिराग मोबाइल ना गिर जा यार। चिराग रोक भी तो ना रहा है, चिराग रोक भी तो ना रहा है। पटके चार हो रही है। ओए अबे दादा, अबे
अबे दो बेटा दो भैया। अबे आया एक आधा और आया। क्या बहुत डर लग रहा मेरा मुंह दर्द है। अबे तो कैसे दिखाऊं? क्या में तो पैर पे रखने की कोई जगह ना है यार। अरे पागल है क्या? अबे फट रही है मेरी। क्या बहुत भैया, ओ भैया हल्के चलिए हल्के। अबे हल्के हल्के भैया हल्के चलाइए। अबे ये धीरे धीरे ले आता हुआ ऊपर। आप सभी लोग देख सकते हो फटके चार मेरी धीरे धीरे फटके चार हो रही है गाइस। अभी तो चल भी नहीं रहा गाइस बहुत डर लग रहा है। जो आप देख सकते हैं मेले का माहौल, ये दुबई मेले का माहौल है। ये देखिए बुर्ज खलीफा और बहुत ज्यादा फटके चार। ये दुबई मेले का माहौल है। सबसे ऊपर आए हुए हैं हम टॉप पर। टॉप है ये बिल्कुल टॉप बिल्कुल लंदन टॉप। और बहुत ही डर लगता हुआ मुझे। और गाइस मैं मोबाइल रख रहा हूँ जेब में। मत कर। देखो मैं कर रहा हूँ। अबे मुझे ना। अरे गाइस अभी तो धीमे धीमे चला रहा है। अभी तो बहुत तेज तेज चलाएगा मुझे मालूम है। और फटके होने वाली है चार। हो गया भैया धीरे चलाइए। चला गया जो ज्यादा राउंड ना लगवाया ना मत बना मैं ही बना लूंगा। बहुत कस के पकड़ रखा है मैंने। अबे यार गुदगुदी मस्ती है यार उसमें फटे। गाइस आप देख सकते हैं कर दिया है चालू। गाइस ये झूला हो गया चालू और फटके हो चुकी है चार। गुदगुदी मच रही बहुत टप वाली। मैंने कर लिया आगे बंद और बिल्कुल भी मुझे मजा नहीं आया। अबे क्यों आया मैं? अबे भैया हल्के चला ले। ओ भैया हल्के चला ले। ओ भैया ओ भैया ना। ओ भैया हल्के चला ले। ओ भैया मया तो आ रहा है ऐसा। मत बचा डाले। मया तो आ रहा है। अबे वो सीट छोड़ के भाग गया। अबे सीट छोड़ के भाग गए। अबे दिल क्यों रही है? अबे वो निकल जाती है रे। साले मर जाएंगे। ओ मर जाएंगे। मेरी मैं आ गया बहन। मर जाएंगे यार। असली मैं तो मेरी जान खतरे में खेल के। बहुत ही ज्यादा खतरा। आप सब लोग देख सकते हैं मेरा हाथ कैसे हिल रहा है। मेरा हाथ हिल रहा है। मैं कब कब आ रहा हूँ। मजा अब तो झूला हो चुका है धीरा। ये देखते थे यार ये गाइस अब जो उतारने वाला है इन्हें हमें रोक दिया ऊपर। और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गया। 50 रुपये वसूल हो चुके हैं हमारे सिर्फ मात्र 50 रुपये में। गणेश चौथ के मेले में जो होता था 80 रुपये का 100 रुपये नहीं 100 रुपये का था 100 रुपये का। पर यहाँ पे इनने 50 रुपये में मज़ा दिला दिया है हमें फुल। और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता हुआ। हर चीज़ यहाँ पे ज़्यादातर 50 रुपये की है। और 50 रुपये में आनंद ही आनंद है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से झूला झुलाया है ना। बहुत सारे राउंड लगवाए हैं। कोई जल्दबाजी नहीं, कहीं की जल्दबाजी नहीं। आप जरूर झूले आके 50 रुपये में, मात्र 50 रुपये में। तो आए दुबई मेलों में मज़ा लें, आनंद लें। अब बस हम उतरने वाले हैं। हमारी बारी आती हुई चल रहे हैं। और हम नीचे आ चुके हैं। और हमारी उतरने की बारी हो गई। अबे रुक जा। अबे ले गया ऊपर। अबे ले गया मुझे ऊपर ले गया अकेला। अबे चिराग तो उतर गया। अबे तेरी गाय से मुझे लिया ऊपर। मैं नहीं उतर पाया चलते पे। मैं चलते पे नहीं उतर पाया। चिराग उतर गया मेरा दोस्त। अब तो मुझे एक बार अकेले का राउंड लगवाएगा ऊपर अकेले का। मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी जल्दबाजी ना करके, क्योंकि मुझे लग रहा डर। और मैं अकेले तो आ चुका हूँ ऊपर। चिराग भी नहीं है सामने, आप देख सकते हैं वो उतर गया। और मैं अकेला
पर कोई बात नहीं, तेज नहीं है, धीरे धीरे चला रहा है ये। तो ज़्यादा उतारते समय धीरे धीरे ही चलाएगा। गाइस मैं तो आगे नीचे पर चिराग बैठ गया दोबारा इस झूले में फ्री में। वो नीचे नहीं उतरा, ऊपर ही था, तो दोबारा बैठ गया इसमें। और मैं नहीं बैठा भाई साहब, मुझसे भी कह रहा था। बहुत ही ज़्यादा हरामीपना दिखाया आज उसने। दोबारा बैठ गया साला, चकमा देखे इन झूलों वालों को साले। तारा यार, अबे तीसरी बार झूल लिया यार, अबे तीसरी बार झूल लिया। बहुत हरामी है, बहुत ही ज्यादा, बहुत ही हरामी। अबे आ जा साले, दो दफा झूल लिया हरामी। देखना अब इसका सीन बनने वाला, देखो गाइस, गाइस इसका सीन बनने वाला है। चोरी चुपके घुसा है उसमें, गाइस देखो ये चोरी चुपके घुस चुका है इसमें। और ये बैठ गया जाके, बैठ गया चुपचाप। और बहुत ही हराम है, यहाँ पर कोई देख रेख नहीं। और भाई तो बहुत ही ज़्यादा हरामी सीन है इसका। बहुत ही ज़्यादा। और ये हम रेलगाड़ी में आते हैं, बहुत ही मज़ा आने वाला है हमें। और टिकट नहीं लिया। अरे चुप जा, पीछे से आए। अरे चुप जा। वो हम पहली बार मैं झूल रहा हूँ ये वाला झूला, तो आज बहुत आनंद आ रहा है। अभी तो आपको दुकान जाना था। वो भी फ्री में नहीं, अभी तो दुकान जाना था। अभी क्या मालूम? नहीं तो अभी तो दुकान जाना था आपको। दुकान जाना क्या टाइम हो रहा? टाइम हो गया 10, 9:50। अभी चला भी तो नहीं रहा। जब तक ये चलागा नहीं, जब तक धक धक कम नहीं होगी। उनको कौन बैठा है? जब तक ये चलागा नहीं रहता। अबे ये टिकट कहाँ वहाँ? तुम अच्छे तो आने से तुम्हें तो दिया, तुम्हें। अबे आ गया, देखा आ गया। और अब चला गया। अबे गया, चल गया, हो गया, स्टार्ट हो गया। अबे अभी भी ना चला रहा। अबे धक धक हो रही है मेरे दिल में। अबे रुक जा भैया, चला यार। अबे ज़्यादा मत मेंशन जैसे मत दिखेगी ना। अबे हॉर्न मत गया गाइस, हॉर्न मत गया। अब चलने वाली है चुप गाड़ी हमारी। अबे फ्री में झूलने वाला। अब चल भाई, हमने नहीं दिया गाइस। चक रेलगाड़ी, चक रेलगाड़ी। और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट बोला है। अब चल गई। ये ओ ये आज हम चक रेलगाड़ी झूल रहे हैं। ये मजा आ गया भाई। ओह माय गॉड। अभी हम ये झूल के आए थे, हम ये झूलने लग गए। मिक्की माउस। और पहले बार झूले। ये अरे धीरे कर दी भैया ने, ज्यादा राउंड न लगवा मैंने भैया। नाव वाले में आया, पर मैं ऊपर ना बैठूंगा उसमें तो गिर जाएगा अंडे पर मोबाइल। रुकी ना रही, अब ये तो रुकी ना रही। अब ये रोकते जाके खाने में लगो। ये हनुमानगढ़ी स्कूल है, सरस्वती शिशु मंदिर इंटर कॉलेज। गिर गया ना, इंटर कॉलेज में ना। और
ये दुबई मेला, ये दुबई मेला। इधर ब्लॉग वाले को क्या दिखाओ। कह रहे हैं? टिकट कह रहा हमें दिखाओ, हमें दिखाओ। लो, ये लो। कह रहे हैं? कह रहे हैं? दिखा दो। मुस्करा दिया, मुस्करा दिया, मुस्करा दिया। और गाइस ये इनका टेंट है। ये भैया इतने तो पैसे भी ना दिए, इतना तो झुला रहे यार। पैसे ही बहुत दिए। एक तो एंटी खत्म कर दी इन्होंने, ऊपर से झूले भी। अब देखा ना, नुकसान है तो नुकसान ही रहने दो साला मेले में। अब ट्रेन भाई हल्की हो गई भाई। हाँ वही हो गया काम। अब ज़्यादा ना झुला गए, अब जगह टिकट दिखा बेटे। अब जो झूले से टिकट दिखा, टिकट मार देता है ये तो। इसलिए इसमें अभी पीछे से चला गया। इसमें तो 50 रुपये दिए, थोड़ा सा ध्यान ही ना दिया तो हम इसमें एक बार और झूल रहे। इसमें भीड़ लग रही है, हम पीछे तो गए। अबे जा बैठ जा कुन्नर हो गया। अबे जा, अबे बुर्ज खलीफा ही चल रहे हैं, उधर से रास्ता है। तो गाइस आज हमने बहुत मजे लिए इस मेले में आके और बहुत ही आनंद आ चुका है हमें। तो अब चलते हैं घर की तरफ। बहुत ही मजे ले लिए आज यार। कुछ खा पी भी लो यार, इतने सारे झूले झूले खुलवा पिलवा तो दे कुछ। खाएंगे पिएंगे नहीं, क्योंकि खाने खाएंगे यार। 2 मिनट टाइम नहीं है। 2 मिनट लगेंगे, 2 मिनट लगेंगे यार। बात खराब मत करे यार, खराब है भाई, बात खराब मत करे यार। खराब है। और हम खा रहे हैं चना चोर गरम, चना चोर गरम, चना चोर हम खाते हुए बहुत ही मजेदार तरीके से बनाते हुए। अबे डाल दिया नींबू, तू जरूर उसमें उंगली करेगा कि भैया देखा मैं। भैया एक चम्मच दे दिया यार। हाँ भाई, अरे इतना नींबू है इसमें, वो डलवा दिया। हमने खा लिया ये चना चोर गरम। अब चलते हैं घर की तरफ, बुर्ज खलीफा देखता हुए अपनी। चप्पल लें। चलते हैं घर की तरफ, एग्जिट लेते हैं हम चढ़ते हैं। टाटा बाय बाय दुबई मेले को। अब इसी गेट से एंट्री और इसी गेट से एग्जिट। बहुत ही मजा आता हुआ आज के दिन इस मेले में, आनंद आ गया हमें। तो गाइस आज के ब्लॉग को हम यहीं पे खत्म करते हैं और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। देख लो गाड़ी है ना, टाटा बाय बाय। गाड़ी है ना है।